हेलो गाइस, आज की वीडियो में बताएंगे कि लैन केबल का कनेक्शन किस तरह से किया जाता है। तो ये है वायर कटर, जिसकी मदद से वायर को काटा जाता है, छीला जाता है। तो सबसे पहले हमारी जो केबल है, हमारी कैट 6 केबल 4 पेयर की, उसको हम जो छिल के एकदम सीधी कर देंगे, जिसमें हमारा कनेक्टर RG45 कनेक्टर आसानी से बैठ जाए। तो कुछ इस तरह से कनेक्शन किए गए हैं, जिस तरह आपको वीडियो पे दिख रहा होगा। और ये हमारा क्लैंपिंग टूल, तो इसकी मदद से हमारा जो RG45 कनेक्टर है, इसको लॉक किया जाएगा। और ये हमारे कैट 6 की केबल का कनेक्टर, जो 4 पेयर और 4 पेयर पे आपको मिलेगा। तो वीडियो पे इतना ही। वीडियो को करते हैं ख़त्म। वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।